तो आज के दिन की शुरुआत करते हैं हम एक गिलास पानी से। पानी पीने के बाद मैं निकल जाता हूँ गाड़ी करने, और गाड़ी की जगह काफ़ी खूबसूरत थी। तो यहाँ पे हम करते हैं अपनी एक्सरसाइज, जिसमें कि मैं 350 कैलोरीज बर्न करता हूँ और निकल आता हूँ घर की ओर। तो घर आने पर सबसे पहले हमें मिलता है और इसके बाद हम दोनों करते हैं पोजिंग, और ये करता है थोड़ी सी गप्पे लगाता है। और इसके बाद मैं नहाने के बाद फिर से करता हूँ पोजिंग और लेता हूँ अपना ब्रेकफास्ट। तो इस ब्रेकफास्ट को मैं और यूवी दोनों मिलकर एंजॉय करते हैं, लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा खा गया तो मेरे को प्रोटीन थोड़ा कम मिला। फिर शाम होने पर मैं तैयार होता जिम की ओर, हम तीनों मिलकर जाते हैं जिम की ओर। तो जिम में आज हम लगाते हैं बैक और बाइसेप्स, जो कि काफ़ी अच्छे लगे। और घर आने के बाद मैं लेता हूँ अपना डिनर। तो इसी के साथ मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में।